देख रहे हैं BHP न्यूज। मैं हूं आपके साथ अपूर्वा। देश दुनिया की हर बड़ी खबर, हर अहम अपडेट और हर मुद्दे की सटीक जानकारी लेकर हम हाजिर हैं। आइए शुरू करते हैं आज की प्रमुख खबरें। ऑस्ट्रेलिया के उप प्रधानमंत्री और रक्षा मंत्री रिचर्ड मार्लस के साथ द्विपक्षीय बातचीत करते हुए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, मैं आपकी सरकार को हाल ही में जारी की गई 2026 की राष्ट्रीय रक्षा नीति और एकीकृत निवेश कार्यक्रम के लिए बधाई देना चाहता हूं। आज की चर्चा के दौरान मैं इस नीति दस्तावेज पर और भारत ऑस्ट्रेलिया के रक्षा संबंधों में विकास की संभावनाओं पर आपके विचार जानने के लिए उत्सुक हूं। Namaskar. It is a pleasure to again meet you and your delegation. At the outset, I would like to thank you for taking the time out to come here for the Defence Ministers Dialogue. Before I proceed ahead, I would like to congratulate your government on the recent key defence leadership appointments, including that of the first woman Defence Secretary and the first female Army Chief. I would also like to congratulate your government on the recently published 2026 National